अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आ चुके हैं एक और नई वीडियो लेकर। जैसा कि आप देख रहे हैं, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वीडियोकॉन कंपनी की है 6 kg। अब इसका स्पिन चला के देखते हैं। ये जनरेटर स्टाइल में हो रहा है इसकी वॉशिंग मशीन का स्पिन। इसकी वॉश को भी चलाएंगे, वॉश में भी क्या प्रॉब्लम है देखेंगे। इसमें जो कपड़े धोने वाला पल्सेटर रहता है वो एक ही साइड घूम रहा है, जो दोनों साइड घूमना चाहिए। इसमें ये फॉल्ट है। और स्पिन का बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। इस खोलेंगे अब पीछे के भाग को। अब यहाँ पे वॉशिंग मशीन खुलना स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। अब देखेंगे दोनों मोटरों में क्या प्रॉब्लम है। एक ही साइड घूम रही है और एक बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। अब यहाँ पे फैन बेल्ट उतार दिया है, पीछे के भाग को अलग करेंगे। जैसा कि यहाँ पे खुल चुका है, एक स्पिन मोटर पे ब्रेक प्लेट लगी रहती है दोस्तों, उसके नट खुल चुके हैं। 3 नट लगे रहते हैं, तो वही प्लेट आवाज़ कर रही है बहुत ज़्यादा। मोटर घूमने पर साथ में पुल्ली के साथ में घूम रही है प्लेट भी, तो इसलिए बहुत ज़्यादा वही आवाज़ बना रही है जनरेटर स्टाइल में। देख सकते हैं जैसा कि वो ब्रेक प्लेट लगी रहती है जो पुल्ली की नीचे मोटर के ऊपर बीच में लगी रहती है, तो ब्रेक का काम करती है। अब खोलते हैं। यहाँ पे ये खुल चुकी है ब्रेक प्लेट। इसका ये सेफ्टी कवर रहता है, तो उसको ये भी ख़राब हो चुका है, इसको भी लगाएंगे और ब्रेक प्लेट को भी लगाएंगे। इस प्रॉब्लम को करेंगे सॉल्व। वीडियो में लास्ट तक वॉच कीजिएगा दोस्तों, आपको कुछ सब समझ में आ जाएगा कैसा काम करना पड़ता है। अब बॉस मोटर को भी देखेंगे, बॉस मोटर में क्या प्रॉब्लम है। अब इसकी बाइंडिंग को हम चेक करेंगे मीटर से, मल्टीमीटर से। अब यहाँ पे चला कर भी देख रहे हैं पहले हम कि एक ही साइड घूमी है, दूसरी साइड भी घूमना चाहिए मोटर को, लेकिन दूसरी साइड नहीं घूम रही। तो इसकी अब एक बार हम बाइंडिंग को भी चेक कर लेंगे मल्टीमीटर से, कंफर्म कर लें कि बाइंडिंग ही मिस्टेक है हमारी मोटर की कि नहीं। यहाँ मोटर में 3 तार लगे रहते हैं, कॉमन, रनिंग, स्टार्टिंग। तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट बता रहा है, रनिंग पॉइंट नहीं बता रहा है। तो इसकी मोटर की बाइंडिंग को हम ठीक करवाएंगे दोस्तों। ये मोटर की बाइंडिंग यहाँ पर जल चुकी है, तो मोटर की बाइंडिंग को भी ठीक करवाएंगे। एक ही साइड घूम रही है। यहाँ पर बॉस मोटर खोलना स्टार्ट कर दिया है। ये धोने वाली मोटर है, धोने का काम करती है कपड़े। यहाँ पे इसकी पेंचेस जाके तब वहाँ पे बॉडी से कस देंगे, क्योंकि घूमे नहीं। अब यहाँ पे बॉस स्पिन मोटर पे पेपर लगाएंगे दोस्तों, इसको फ्री भी करेंगे। जाम है पुल्ली इसकी साफ जाम है, तो इसको हम फ्री करेंगे। यहाँ पे फ्री हो चुकी है, चल भी रही है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं घूम रही है।
अब इसके ऊपर सेफ्टी कवर भी लगा दिया। इसकी ब्रेक प्लेट को भी हम अच्छी 3 नट लगे रहते उसको भी कसेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों, कुछ ना कुछ समझ में आएगा आपको कैसे वॉशिंग मशीन को रिपेयर करते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये स्पिन मोटर है। अब स्पिन मोटर की पुल्ली को भी लगाएंगे दोस्तों। अब यहाँ का चला कर भी देख लिया है दोस्तों, कोई आवाज़ नहीं आ रही है अब इस मोटर में। स्पिन बॉस मोटर भी वाइंडिंग आ चुकी है दोस्तों। अब इसको भी हम लगाएंगे, इसमें भी वाइंडिंग हो चुकी है। बॉस मोटर, ये बॉस मोटर है। जैसा खोला था वैसा ही फिट कर देंगे दोस्तों। यहाँ पर वीडियो को थोड़ा स्पीड में करना पड़ा क्योंकि वीडियो लंबी बन जाती दोस्तों। अब यहाँ पे जैसा खोला था बॉडी को वैसा फिट कर देंगे। यहाँ पे बॉडी के स्क्रू ड्राइवर से स्क्रू कस देंगे दोस्तों। अब यहाँ पे ये वाइंडिंग जैसी खोली थी वैसी वाइंडिंग को भी कर देंगे दोस्तों। दोनों मोटरों की टाइमरों सेट कर देंगे वायरिंग, ये टाइमरों से स्टार्ट हो जैसी थी पहले वायरिंग वैसी कर देंगे। अब यहाँ पे स्पिन मोटर की पुल्ली को ड्रम से अटैच कर दिया है, यहाँ पे चलने लगी है दोस्तों। ये स्पिन बिल्कुल साइलेंट मोड पे चल रही है, बॉस भी चल रही है। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें दोस्तों। जैसा कि यहाँ पे कोई आवाज़ नहीं आ रही, साइलेंट मोड पर चल रही है।